भाई मूवीज में साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, ये जानने के बाद आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। क्या बात है। नंबर एक बात बताओ, जब भी ये आवाज सुनते हो तो तब आपका दिमाग ऑटोमेटिक घोड़े पर चली जाती है ना। लेकिन मैं बोलूँ तो घोड़े का आवाज है ही नहीं तो दरअसल भाई ये नारियल के छिलके का कुछ इस तरह से पटकने की आवाज होती है। नंबर 2, किसी भी मूवी में जब एक चेयर को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है तो उसमें ये वाली आवाज आती है। लेकिन ये चेयर की आवाज होती ही नहीं, बल्कि इसे कुछ इस तरह से बनाया जाता है।